फोन कर रहे हो दुर्गा पूजा में। बोलो तो किधर है मेरे खाली घर पे। मेरा ये रेलवे का काम आ रहा उसमें आता कल यहाँ आएगा। अरे क्या हुआ आपको जैसे भी बेच दिया था बड़ा सा। और अगले दिन फोन कर रहे हो दुर्गा पूजा में। बोलो किधर है मेरे खाली